सलाम अलकुम प्यारे दोस्तों अगर आप अपनी जिनसी कमजोरियावर जल्दी उनराल की वजह से परेशान हैं और रोज़ रोज, -रोज व्यागिरा के गोली पीकर तंग आ चुके हैं तो परेशान मत हों आपको चाहिए कि ये दवा इस्तेमाल करें और इस मुसीबत से नजात पाल केले ये पोटाशियम से भरपूर फल आपके बिल्ड प्रेशर को कम करने में मदद देता है जो आपके अहम जिनसी हिस्सों को फ़ायदा पहुँचा सकता है और जिनसी कारकरी को बढ़ा सकता है मर्दों के लिए केले के क्या फ़ायदे हैं मिंगनीस की मौजूदगी की वजह से केले नुतफे की हरकत पजीरी और मनी को गाढ़ा करने का बायस बनते हैं और उसके नतीजे में मर्दों में जिनसी क़ुत को तकलीत मिलती है तब केले को गर्दों की सेहत और कब्ज़ के इलाज के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं केले मैदे के लिए बहुत मुफीद एक केले में इकतीस फ़ीसद तक फ़ाइबर पाया जाता है जो हाज़मा के निज़ाम को बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा करता है फाइबर की वजह से मैदे में फायदेमंद बैक्टीरिया की मिकदार बढ़ती है जिससे हाजमा का निजाम बेहतर होता है इसके साथ साथ केले की वजह से मौसमी बुखार नजला और जुकाम का दौरानिया भी कम हो जाता है इससे पहले कि हम खीरा के बारे में बात करें इस वीडियो को जरूर लाइक करें और अगर पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें खीरा खीरे के फवायद बेशुमार हैं खून की गर्मी और आंतों की सूजन को दूर करता है प्यास बेजाता है बेखाबी और गर्मी के बुखारों में फ़ायदामंद है गर्मी के दर्द सर में इसको तराश कर सुनना मुफीद गिरी बीज खीरा से पेशाब की जलन दूर होकर पेशाब खुलकर आता जाता है इसके बीज मर्दाना कमजोरी दूर करते हैं और सूरत के लिए मुफीद है खीरा का इस्तेमाल सर्द मिजाज वालों के लिए गैर मुफीद है तिब यवीद के नज़रिया के मुताबिक खीरा ठंडा पेशाब लाने वाला यकादार दर्द दूर करने वाला और पथरी व पेशाब की जलन को दूर करता है अलावा अजीम जिगर को भी मुफीद है पात पत दूर करने में इसमें कुदरती ख़ासियत है कब्ज़ कुशा है पार दूर करता है और मोटापा का भी इलाज है खीरे का एक फ़ायदा खून को रोकना है मिकद नाक का मुंह से खून बहता हो तो खीरे का रस मिना सब नमक व काली मिर्च डालकर दिन में दो तीन बार पिलाएं आराम आ जाएगा शहद शहद के बेशुमार फायदे हैं हर घर में शहद ज़रूर खाया जाता है जिसकी वजह इसका मजेदार जायका और उसके फवाद हैं अल ने इस शहद में इस कदर फ़ायदे रखे हैं जिनका इंसान को एहसास भी नहीं है आइए आपको शहद के ऐसे ही फवाइद के बारे में बताते हैं अगर आप अपनी जिनसी कमजोरी की वजह से परेशान हैं और रोज रोज व्यागिरा के गोली पीकर तंग आ चुके हैं तो परेशान मत हों आपको चाहिए कि शहद का इस्तेमाल करें और इस मुसीबत से निजात पालें शहद के इस्तेमाल से न सिर्फ आपकी जिनसी कमज़ोरी ठीक हो जाएगी बल्कि आपके जल्दी अंजाल ठीक हो जाए अगर आप रोज़ाना शहद इस्तेमाल शुरू कर दें तो आपका मुदाफ़ती निज़ाम मजबूत होगा और आप बीमारियों से बासानी महफूज रह सकेंगे माहरीन के मुताबिक शहदियों तो कई बीमारियों से बचाता है लेकिन अगर सुबह उठकर निहार मुन गर्म पानी में लीमों के साथ इसका इस्तेमाल किया जाए तो ये बेशुमार फायदे दे सकता है अगर बाकायदगी से इसका इस्तेमाल किया जाए तो आप ये फायदे हासिल कर सकते हैं नजला जुकाम और मेदे के अमराज से हिफाजत इस दवा हम उसे सुबह और रात एक गिलास दूध में मिलाकर खाते हैं इन अल्लाह जिनसी ख्वाहिश जिनसी कमजोरी और जल्दी अंजाल दूर हो जाएगा इस वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने दोस्तों को भेजें और आखिर में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी राय से हमें जरूर आगाह करें